Good morning all of you. In today's class we will do the solution of assignment 8. This assignment I gave you in previous class. So today we will solve that. Right? Now let's we start with our question number first. First question in that assignment is the decimal form of 3 tens means we have to choose the decimal form and the number is 3 tens and 5 tenths is right. We have to choose the number which shows these line, that is 3 tens means at the place of tens the value is 3. Once place pe nothing is given there, it means what is there? 0. 5 tenths. So, hame pata hai ki decimal ke baad, jo first number hota hai aapka, usko hum kya bolte hai? That will be at the position of tenths, right? Wo kis position pe hota hai aapka? Tenths position pe. So, 5 tenths, it means 5 will be the first number after the decimal. So, number is equals to 30.5, which is option D. Which option? Option D. Clear? Once again, the question is the decimal form of 3 tenths and 5 tenths. So, 3 tenths means at the place of tenths, the number is 3. At the place of ones, nothing is given, it means what come here? 0. And 5 tenths, we all know, after the decimal, the first place is for tenths, then hundredth, then thousandths, then 10,000ths. Means, THS will be used and the that place value chart will be the same. Tens, hundred, thousandth, 10,000ths, lakh, 10 lakhs, right? सिर्फ डेसिमल के बाद जो डिजिट्स यूज होंगे दैट इज टी एच एस. सो फर्स्ट इज ऑप्शन डी. नाउ कम टू सेकेंड वन. द डेसिमल फॉर्म ऑफ अगेन 5 hundredths, 3 tenths, 2 ones and 8 tenths is right. So now start with 100 is the greatest number. 100 tenths ones, after that decimal tenths hundredth, right. So now 500 means 100 ke place pe jo digits hai aapki wo kya hai? 5. 3 tenths, at the place of tenths, digit is 3. 2 ones, means ones ke place pe jo digit hai, wo kya hamari? 2. And, means decimal. 8 tenths, means tenth place pe the digit will be 8. Right? So, number is, 100th place pe aapko koi digit given nahi hai, toh hum kya karenge? Number kya hoga aapka? 532 decimal 8, and that will be the option B. Option B. You have to just read one by one and place the values. 500 means at the place of 100 digit is 5. 3 tenths means at the place of tenths the digit is 3. 2 ones at the place of ones the digit is 2. Decimal and 8 tenths, right? After decimal the first place is tenth, then it increase as by the place value chart, right? Now come to third, that is expanded form is given, so we have to write the number of that. The value of 100 plus 7 by 10. So, 100 plus means direct the digit at the place of 100.
तो आप क्या करेंगे, आप इसको सिंपली 100 करेंगे, डेसिमल 7/10। सो 7/10 मीन्स 7/10, राइट? एंड दिस मीन्स कि डेसिमल के बाद फर्स्ट प्लेस, 100.7। क्लियर टू एवरीवन? एंड आंसर इज ऑप्शन ए, दैट इज द ऑप्शन ए, राइट? नाउ नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर 4। द वैल्यू ऑफ 0.375 एज अ फ्रैक्शन इन इट्स लोवेस्ट टर्म, इन इट्स लोवेस्ट टर्म मीन्स फर्स्ट ऑफ ऑल हम क्या करेंगे, हम इसका डेसिमल रिमूव करेंगे। डेसिमल रिमूव करोगे, देयर विल कम 375, 1, 2, 3, इट मीन्स हाउ मेनी जीरोज कम, 1, 2, 3 एंड 1, राइट? नाउ लेट्स कट इट, वी विल ट्राई टू कट इट विथ 5, 5 1s are 6, वी विल डिवाइड इट, 5 7s are 35, 7 minus 5 2, टेक डाउन 5, 5 5s are 25, सो ये क्या आएगा आपका 75, एंड देयर कम 5 2s are 10 एंड दीज 2 zeros, राइट? नाउ अगेन यहाँ पे यूनिट प्लेस पे जो डिजिट आपकी 5 और 0, और ये डिविजिबिलिटी रूल है कि 5 से सिर्फ वही नंबर डिवाइड होंगे हुज वंस प्लेस कैरिंग द डिजिट 5 और 0। नाउ अगेन 75 को डिवाइड करते हैं, 5 1s are 5, 7 minus 5 2, 5 5s are 25, राइट? 5 4s are 20, 0 विल बी एज इट इज, 5 3s are 15, 5 8s are 40। सो दिस इज द सिंपलेस्ट और लोवेस्ट फॉर्म ऑफ 0.375। क्लियर? नथिंग वी हैव डन, वी हैव जस्ट डिवाइड विद 5। सो आंसर इज ऑप्शन डी, आंसर इज ऑप्शन डी, राइट? नाउ क्वेश्चन नंबर 5, विच ऑफ द फॉलोइंग डेसिमल नंबर इज द लार्जेस्ट नंबर? नाउ दीज आर द नंबर्स, देर आर फ्यू नंबर्स, 4 नंबर्स आर गिवन टू यू, यू हैव टू चूज द लार्जेस्ट नंबर फ्रॉम दीज, राइट? वी हैव टू फाइंड द लार्जेस्ट नंबर। हाउ यू विल फाइंड द लार्जेस्ट नंबर, दैट विल बी फर्स्ट A1 इज 1.405, B 1.450, C 1.045, D 1.504। Now, as you can see, these all are in the form of decimal numbers, right? So, decimal parts, आपके जो आपका decimal numbers होता है, that contain 2 parts. First, whole part, second, decimal part. So, firstly, हम क्या check करेंगे? हम चारों आपके जो भी 4 numbers given है, इनमें हम whole part check करेंगे. Means, जो आपका decimal से पहला है. यहाँ पे भी 1, there also 1, यहाँ भी, right? So, it means whole part सब में क्या है आपका? Same है. Now, move to decimal part. डेसिमल पार्ट में हम क्या करेंगे, फर्स्टली वी विल चेक द फर्स्ट डिजिट, मीन्स वो डिजिट जो आपकी 10th place पे है, 4 4 0 5, सी 5 ग्रेटेस्ट फ्रॉम ऑल दीज 4, सो द लार्जेस्ट नंबर इज 1.504, विच इज ऑप्शन, विच ऑप्शन डी, राइट? दिस इज द लार्जेस्ट नंबर फ्रॉम द गिवन 4 numbers. Now, 6th question is, which of the following decimal number is the smallest? Now, we have to choose the smallest number. Same pattern for smallest number we will use. We will write all the 4 numbers.
smallest number, that is A, 45.098, B, 45.089, C, 45.89, D, 45.98, right? So as you can see in beta, आपका होल पार्ट जो है दैट इज सेम इन ऑल फोर नंबर्स, दैट इज 45. सो अब हम क्या करेंगे, हम डेसिमल पार्ट चेक करेंगे. सी प्रीवियस क्वेश्चन में क्या था, डेसिमल पार्ट्स में नंबर ऑफ डिजिट्स जो थी आपकी चारों नंबर्स में सेम थी, बट देयर दे ऑल आर डिफरेंट. तो हम क्या करेंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल करेक्ट, वी विल मेक इट इक्वल 3, 3, 2, 2, पुट 1, 1 जीरोस, because after decimal and after the numbers you can put many zeros, that zeros doesn't change the value of the number. Now start comparing. See, remember this thing, you have to find the smallest number. 0, 0, 8, 9, these two are greater, so refuse them. Next is, सी यहाँ पे जो आपका फर्स्ट पार्ट है वहाँ पे बेटा दोनों नंबर्स में क्या गिवन है हमें, 0, 0. सो वी विल फर्दर मूव टू द सेकेंड पार्ट, 9 and 8. विच वन इज स्मॉल, 8. सो स्मॉलेस्ट नंबर इज 45.089, राइट, विच इज ऑप्शन बी, दैट इज ऑप्शन बी. क्लियर, यू हैव टू जस्ट फर्स्टली आप डेसिमल सॉरी होल पार्ट को चेक करेंगे. अगर आपका होल पार्ट में चारों डिजिट्स जो हैं आपके फोर नंबर्स में जो फर्स्ट डिजिट है दैट इज सेम, सो वी विल मूव टू डेसिमल पार्ट, राइट. नाउ सेवेंथ वन इज 128 kg and 67 g. 128 kg and 67 g equals to dash kg. We have to convert into kg. As we know, 1 g equals to 1/1000 kg. It will come like this. 1000 g जो होते हैं वो that is equals to 1 kg. So 1 g क्या हो गया आपका, 1/1000, right? सो यहाँ पे देखो, ये तो ऑलरेडी 128 केजी में गिवन है, तो हमें किसको कन्वर्ट करना है, हमें सिर्फ 67 g को कन्वर्ट करना है. 67 g इक्वल्स टू 67/1000 kg, राइट. सो यहाँ पे देखो, 1, 2, 3 डिजिट्स हैं, 3 zeros हैं एंड देयर 2 digits. सो व्हाट वी डू, वी विल पुट 1 0, डेसिमल 067. सी बेटा, इन द प्रीवियस क्लासेस ऑल्सो आई टोल्ड यू कि आपको अगर डेसिमल लगाना है तो वहाँ पे टू मेक इट इक्वल टू द नंबर ऑफ जीरोस यू विल पुट द जीरो बिफोर द डिजिट. आप डिजिट से पहले जीरो लगाएंगे, और अगर आप डेसिमल रिमूव कर रहे हैं सो वहाँ पे तो आपको कुछ करना ही नहीं, यू हैव टू जस्ट राइट. सो आंसर इज डेसिमल 067 केजी. नाउ 128 kg प्लस डेसिमल 067 केजी दैट इज इक्वल्स टू 128.067 केजी, राइट. नाउ यू आर गेटिंग कन्फ्यूज्ड दैट व्हाई आई एड इट हेयर, राइट, कि मैंने यहाँ पे ऐड क्यों किया. रीजन बीइंग बेटा, ये भी पार्ट आपका किस में है, केजी में, एंड ये पार्ट भी हमने किस में कन्वर्ट कर लिया, केजी में. सो केजी केजी को आप ऐड करोगे, सो आंसर क्या आएगा, 128.067 केजी, विच इज इक्वल्स टू ऑप्शन ए. सी दीज एक्सप्लेनेशन यू हैव टू डू इन योर नोटबुक. आपको नोटबुक में भी ऐसे ही एक्सप्लेन करना है, डोंट राइट जस्ट सिंपली द ऑप्शन, दैट ऑप्शन ए ऑप्शन बी. नो, यू हैव टू कंप्लीटली एक्सप्लेन दीज, राइट. नाउ कम टू 8, दैट इज जैक ट्रेवल 20 किलोमीटर 250 मीटर बाय बस.
एंड 32 किलोमीटर 175 मीटर बाय कार. सो नाउ डिस्टेंस बाय बस दैट इज 20 किलोमीटर एंड 250 मीटर. नाउ डिस्टेंस बाय कार दैट इज 32 किलोमीटर एंड 175 मीटर. वी हैव टू फाइंड द टोटल डिस्टेंस कवर्ड बाय जैक. सो टोटल डिस्टेंस मीन्स उन्होंने क्या बोला है कि बाय बस और बाय कार यू हैव टू फाइंड द टोटल डिस्टेंस कवर्ड. टोटलिंग में हम क्या करते हैं मीन्स वी हैव टू एट. सो 20 किलोमीटर एंड 250 मीटर प्लस 32 किलोमीटर 175 मीटर राइट. नाउ एड इट 5 5 + 7 12 वन गोस कैरी 2 + 1 3 3 + 1 4 नाउ किलोमीटर 2 एंड 5 3 + 2 5. नाउ एज यू कैन सी इन द ऑप्शन ऑल ऑप्शंस आर इन किलोमीटर. सो आंसर इज 52 डेसिमल. आपका मीटर पार्ट कन्वर्ट हो गया 4 to 5 किलोमीटर विच इज इक्वल्स टू ऑप्शन बी. किसके इक्वल है वो ऑप्शन बी के राइट. नाउ कम टू 9th. शेखर बॉट अ बॉल फॉर ₹12.50 एंड अ मार्बल फॉर ₹1.50. सो फाइंड द टोटल अमाउंट स्पेंट बाय द शेखर फॉर द बॉल एंड मार्बल मीन्स टोटल अमाउंट वी हैव टू फाइंड. सो फर्स्टली अमाउंट ऑफ बॉल दैट इज ₹12.50. नेक्स्ट अमाउंट ऑफ मार्बल दैट इज ₹1.50. सो हमें क्या करना है हमें टोटल अमाउंट फाइंड आउट करना है राइट. एट 12.50 1.50 प्लस 0 5 + 5 10 वन गोस कैरी डेसिमल 2 + 1 3 3 + 1 4 दैट इज ₹14 एंड ऑप्शन इज ऑप्शन डी. क्लियर. ऑप्शन इज ऑप्शन डी राइट. नाउ कम टू क्वेश्चन नंबर 10. शिनी बॉट 4 किलोग्राम 250 ग्राम ऑफ बर्फी एंड 7 किलोग्राम 750 ग्राम ऑफ लड्डू. द टोटल वेट ऑफ द स्वीट्स बॉट बाय शिनी. अगेन वी हैव टू फाइंड द टोटल वेट. सो वेट ऑफ बर्फी हाउ मच 4 किलोग्राम 250 ग्राम. Now, weight of laddu that is 7 kilogram and 750 gram. You have to find the total weight. Total weight means क्या करना है आपको. You have to add both them. आपको क्या करना है दोनों numbers को add करना है. 4 kilogram 250 gram. 7 kilogram 750 gram राइट. नाउ ग्राम 0 5 + 5 10 वन गोस कैरी 7 + 2 9 9 + 1 10 अगेन वन जो कैरी है आपकी वो यहाँ पे आएगी क्योंकि यहाँ पे तो कोई डिजिट ही नहीं है. यू हैव ओनली यूनिट्स. 4 + 7 11 11 + 1 12. सो टोटल वेट इज 12 किलोग्राम and that is option B. option B right. there is the separate weight given of barfi and laddu. you have to just find the total weight and total weight is 12 kilogram. now
क्वेश्चन नंबर 11, द लेंथ ऑफ वायर रिक्वायर्ड टू फेंस अ प्लॉट इज 240 मीटर 75 सेंटीमीटर एंड फॉर फेंसिंग अनदर प्लॉट इज 180 मीटर एंड 15 सेंटीमीटर. सो द टोटल लेंथ ऑफ वायर रिक्वायर्ड टू फेंस बोथ द प्लॉट. अगेन सी इन एनी क्वेश्चंस वेयर टोटल वर्ड इज यूज्ड इट मींस व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू ऐड दैट. 11th क्वेश्चन, वायर फॉर प्लॉट 1 दैट इज 240 मीटर 75 सेंटीमीटर. नाउ वायर फॉर प्लॉट second that is equals to 180 meter and 15 centimeter. So total wire that is add 240 meter 75 centimeter 180 meter and 15 centimeter plus सेंटीमीटर 5 प्लस 5 10 वन गोस कैरी 7 प्लस 1 8 8 प्लस 1 9 मीटर 0 4 प्लस 8 12 वन गोस कैरी 2 प्लस 1 3 3 प्लस 1 4 दैट इज 420 मीटर 90 सेंटीमीटर. बट इन ऑप्शंस यू हैव टू चूज फ्रॉम द मीटर बिकॉज ऑल ऑप्शंस आर इन मीटर. तो हम क्या करेंगे, वी विल कन्वर्ट दिस. यहाँ पे देखो लास्ट में कितनी डिजिट्स हैं, 2 एंड 1 मीटर इक्वल्स टू 100 सेंटीमीटर. सो दिस विल कन्वर्ट एज 420.90 मीटर, राइट, विच इज इक्वल्स टू ऑप्शन सी. सो आंसर इज ऑप्शन सी. नाउ क्वेश्चन नंबर 12, अक्षय हैड 65.70 रुपीज़ विद हिम एंड ही स्पेंड 27.55 रुपीज़. द अमाउंट लेफ्ट विद अक्षय नाउ मीन्स लेफ्ट में क्या करते हैं हम, वी आर सब्ट्रैक्टिंग. सो टोटल अमाउंट दैट इज इक्वल्स टू रुपीज़ 65.70 राइट, अमाउंट स्पेंट हाउ मच रुपीज 27.55. सो अमाउंट लेफ्ट, अमाउंट लेफ्ट में क्या करना है, वी हैव टू सब्ट्रैक्ट. सो 65.70 27.55 सब्ट्रैक्ट 10 माइनस 5 5 दिस बिकम 6 6 माइनस 5 1 डेसिमल 5 से 7 15 माइनस 7 एंड दिस बिकम 5 15 माइनस 7 8 5 माइनस 2 3 सो रुपीज 38.15 दैट इज इक्वल्स टू ऑप्शन ए. किसके इक्वल है ये, ऑप्शन ए. रुपीज 38.15 अमाउंट लेफ्ट विद अक्षय और दिस अमाउंट द अक्षय हैविंग नाउ. क्लियर अबाउट क्वेश्चन 12. नाउ 13, सचिन हैड टू कवर अ डिस्टेंस ऑफ 370 किलोमीटर 400 मीटर आउट ऑफ विच ही कवर्ड द डिस्टेंस 245 किलोमीटर एंड 225 मीटर by bus and the remaining distance by car. So the distance covered by car, so it will be like this. See total distance he have to cover, that is total distance 370 kilometer 400 meter, right, distance covered by car, sorry, covered by bus, that is 245
किलोमीटर एंड 225 मीटर. नाउ यू हैव टू फाइंड द रिमेनिंग डिस्टेंस कवर्ड बाय कार. सो डिस्टेंस कवर्ड, देखो बेटा वो आपको सिंपली सा गिवन है कि टोटल डिस्टेंस ये है, इतना जो डिस्टेंस है वो उसने ट्रेवल किया बाय बस और रेस्ट ही ट्रेवल्ड बाय और ही कवर्ड बाय कार. सो इफ वी सब्ट्रैक्ट दिस फ्रॉम दिस इट सिंपली मीन्स व्हाट वी आर, द रिमेनिंग डिस्टेंस विल कवर्ड बाय कार. सो 370 किलोमीटर 400 मीटर 245 किलोमीटर 225 मीटर. सब्ट्रैक्ट मीटर 10 माइनस 5 5, यहाँ पे 9 एंड दिस बिकम 3, 9 माइनस 2 7, 3 माइनस 2 1. किलोमीटर 10 माइनस 5 5, दिस बिकम 6, 6 माइनस 4 2, 3 माइनस 2 1. सो 125 किलोमीटर 175 मीटर. अगेन अब आपको क्या करना है, इसको कन्वर्ट करना है इनटू किलोमीटर. सो दिस विल बी 125.175 किलोमीटर, राइट, विच इज इक्वल्स टू ऑप्शन ए. क्लियर? सो हाउ मच डिस्टेंस कवर्ड बाय कार इज 125.175 किलोमीटर, विच इज इक्वल्स टू ऑप्शन ए. नाउ कम टू क्वेश्चन नंबर 14. रजिया बॉट 8 मीटर ऑफ रिबन, शी गेव 3 मीटर 50 सेंटीमीटर टू साक्षी एंड 2 मीटर 75 सेंटीमीटर टू संगीता. द लेंथ ऑफ द रिबन लेफ्ट विद रजिया. सो फर्स्ट 14, दैट इज टोटल लेंथ 8 मीटर, रिबन टू साक्षी दैट इज 3 मीटर 50 सेंटीमीटर, रिबन टू संगीता 2 मीटर 75 सेंटीमीटर, राइट. सो नाउ वी हैव टू फाइंड द रिबन लेफ्ट, रिबन लेफ्ट. सो बेटा अगर आप इन दोनों को प्लस करके 8 में से सब्ट्रैक्ट करते हैं, 8 माइनस 3 मीटर 50 सेंटीमीटर प्लस 2 मीटर 75 सेंटीमीटर, देन द रिमेनिंग विल बी द लेफ्ट लेंथ. सो 8 माइनस वी विल एड इट 3 मीटर 50 सेंटीमीटर 2 मीटर 75 सेंटीमीटर. यूनिट 5, 5 प्लस 7 12, 1 गोस कैरी. 3 प्लस 2 5, 5 प्लस 1 6, 6 मीटर. सो 6 मीटर 25 सेंटीमीटर, राइट. नाउ वी हैव टू सब्ट्रैक्ट, ये आपका क्या है मीटर. सो 8 मीटर सी 200 सेंटीमीटर. नाउ 6 मीटर 25 सेंटीमीटर. सेंटीमीटर 10 माइनस 5 5, 9 माइनस 2 7, मीटर 7 माइनस 6 1 मीटर 75 सेंटीमीटर, विच इज इक्वल्स टू 1.75 मीटर एंड आंसर इज ऑप्शन डी. क्लियर? क्वेश्चन नंबर 14. नाउ 15 इज उषा बॉट 5 किलोग्राम 300 ग्राम ऑफ ग्रेप्स आउट ऑफ विच शी गेव 2 किलोग्राम 750 ग्राम टू हर फ्रेंड. नाउ द वेट ऑफ द ग्रेप लेफ्ट विद उषा इज, सी लेफ्ट वेट निकालना है, इट मीन्स व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू सब्ट्रैक्ट. सो दैट क्वेश्चन यू विल डू योर सेल्फ. नाउ कम टू क्वेश्चन नंबर 16. श्याम हैड टू कवर अ डिस्टेंस ऑफ 500 किलोमीटर, आउट ऑफ इट ही कवर्ड
200 किलोमीटर 150 मीटर बाय ट्रेन एंड 200 किलोमीटर 300 मीटर बाय बस. द रिमेनिंग डिस्टेंस टू बी कवर्ड बाय शाम इज. सो फर्स्ट ऑफ ऑल शाम को कितना डिस्टेंस कवर करना था. टोटल डिस्टेंस 500 किलोमीटर राइट. डिस्टेंस कवर्ड बाय ट्रेन दैट इज 200 किलोमीटर 150 मीटर. नेक्स्ट डिस्टेंस कवर्ड बाय बाय बस दैट इज 200 किलोमीटर एंड 300 मीटर. सो नाउ वी हैव टू फाइंड द डिस्टेंस लेफ्ट. Distance left. So if I 500 kilometer minus 200 kilometer 150 meter plus 200 kilometer 300 meter. Right. So 500 kilometer equals to minus. यहाँ देखो आप यहाँ से add करना start करो. 400 किलोमीटर एंड 450 मीटर. सो नाउ हाउ मच डिस्टेंस द रिमेनिंग डिस्टेंस टू बी कवर्ड बाय शाम. सो यू विल सब्ट्रैक्टेड एंड यू विल गेट द आंसर. नाउ दैट इज 500 किलोमीटर एंड 000 मीटर 400 किलोमीटर एंड 450 मीटर राइट. मीटर 0, 10 माइनस 5, 5, 9 माइनस 4, 5 किलोमीटर. 9 माइनस 0, 9, 9 माइनस 0, 9, 0. दैट इज 99 किलोमीटर 550 मीटर. यू हैव टू राइट इन किलोमीटर. सो 99 डेसिमल 550 किलोमीटर विच इज ऑप्शन डी. Right, these are the first 16 question of your assignment 8. Next 15 question, which is of chapter check, we will do it in the next class.